हाय फ्रेंड्स, मैं आबिद अंसारी, आप देख रहे हो स्टार बॉडी वर्क्स। ये हमारे पास टाटा बोल्ट आई है और इसका स्टार्टिंग ट्रबल है। इसका स्टार्टर बैठ रहा है पर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो मैं आपको इसका स्टार्टर मार के दिखाता हूँ। देख सकते हैं स्टार्टर बैठ रहा है पर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो मुझे इसका फॉल्ट भी मिल गया है, तो मैं आपको बताता हूँ इसमें क्या फॉल्ट है। सबसे पहले इसका बैटरी वोल्टेज चेक करेंगे हम। बैटरी वोल्टेज चेक कर, मल्टीमीटर लगाया हूँ तो इसमें 1236 तो बता रहे करंट। तो प्रॉब्लम इसका अर्थिंग का आ रहा है। अभी बॉडी अर्थिंग थे तो आप देख सकते हैं ये बॉडी अर्थिंग में 9 वोल्टेज बता रहे हैं। देख सकते हैं 8-9 ऐसा कम ज़्यादा वोल्टेज हो रहा है। तो इसका बॉडी जो करंट रहती है बॉडी अर्थिंग वो नहीं मिल रहा है। तो बॉडी अर्थिंग की वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो हम अभी क्या करेंगे, इसका जिधर जिधर अर्थिंग लगा हुआ है बॉडी में वो हम उसका वायर चेक करेंगे। इसका कुछ दिन पहले एक्सीडेंट हो गई थी गाड़ी, तो ये सामने का पूरा बम्पर वगैरह रिप्लेस हो गया है और मैकेनिक लोग से थोड़ा गलती हो गया है। इसका हिला रहे वो वायर, ये अर्थिंग का वायर है, देख सकते हैं नीचे। हाँ छोड़ तो वायर वो टाइट नहीं हो गया है। वायर टाइट नहीं रहने की वजह से इसका अर्थिंग ले रहा नहीं, बॉडी अर्थिंग बता रहा नहीं और सिस्टम वोल्टेज लो बता रहा है। उसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। तो अभी हम अर्थिंग टाइट करेंगे और एक बार गाड़ी स्टार्ट करके देखेंगे। टाइट कर। अभी हमारा अर्थिंग वायर टाइट हो गया है, नीचे अर्थिंग वायर आता है। तो अभी हम टाइट कर दिया। अभी फिर से एक बार वोल्टेज चेक करेंगे इसका। हाँ, इसमें बता रहा है 1260। अभी अर्थिंग देखें कितना आ रहा है, बराबर बता रहा है। अभी बॉडी अर्थिंग भी बराबर आ गया। अभी एक बार स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट कर। हमारा गाड़ी भी चालू हो गया। तो इसका अर्थिंग का प्रॉब्लम आ रहा था क्योंकि गाड़ी एक्सीडेंट हो गया था और एक्सीडेंट में अर्थिंग लगाना टाइट करना भूल गए। उसकी वजह से गाड़ी है स्टार्ट नहीं हो रही थी। तो हमने अभी इसका अर्थिंग टाइट कर दिया और स्टार्टिंग प्रॉब्लम जो था इसका सॉल्व हो गया। तो फ्रेंड्स, हमारा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।